ये देखो भाई साहब, ये लड़के के लड़की कैसे नकल करेगा। अभी ये देखो, जिस तरह लड़का कर रहा है इस तरह लड़की करेगा। ये देखिए, अभी जो लड़का बनाएगा लड़की भी उस तरह के बनाएगा, फिर दोनों खाएंगे। ये देखो, अभी ये प्याज है, ये देखिए इसने केचप लगाया, लड़की ने भी लगा लिया। ये वाइट वाला मालूम नहीं है क्या है। अभी दोनों खाएंगे ये कोक, कोक नहीं पेप्सी, अब साथ में पियेंगे पेप्सी भी। ये देखें, लड़की भी खाएगा इस तरह। ये देखें।